अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर हैदर है और मैं एक फ़िज़िकल थेरेपिस्ट डॉक्टर हूँ। अगर आपको रनिंग, एक्सरसाइज या ज़्यादा देर चलने के बाद टांग के बाहर वाले हिस्से में दर्द या खिंचाव महसूस होता है, तो ये मसला अक्सर आपके आईटी बैंड की टाइटनेस की वजह से होता है। आईटी बैंड एक बहुत स्ट्रॉन्ग टिश्यू है जो आपके हिप की बाहर वाली साइड से शुरू होकर आपके घुटने में जाकर लगता है। और जब ये आईटी बैंड टाइट हो जाए तो आपके हिप, नी और टांग के बाहर वाले हिस्से में दर्द की वजह बन सकता है। आज मैं आपको चंद आसान स्ट्रेचेस बताऊंगा जो कि आपकी आईटी बैंड की स्टिफनेस को कम करने और दर्द में आराम देने में आपकी मदद करेंगे। नंबर 1 एक्सरसाइज है स्टैंडिंग आईटी बैंड स्ट्रेच। अगर आपको लेफ्ट वाली टांग के बाएं वाले हिस्से में दर्द है, तो पहले अपनी लेफ्ट वाली टांग अपनी राइट टांग के पीछे ले जाएं और आप अपने एक हाथ की मदद से अपने हिप को ऑपोजिट साइड की तरफ पुश करें। इससे आपको अपनी पिछली टांग के बाएं वाले हिस्से में एक बहुत अच्छा स्ट्रेच महसूस होगा। इस पोजीशन को 30 सेकंड्स के लिए होल्ड करें और 3 बार रिपीट करें। एक्सरसाइज नंबर 2 है लेट कर बेल्ट या तौलिए की मदद के साथ स्ट्रेच। सबसे पहले बेल्ट या तौलिए को अपने पाँव के निचले हिस्से में लपेट लें। अपने घुटने को बिल्कुल स्ट्रेट कर लें और आहिस्ता आहिस्ता अपनी टांग को बॉडी के ऑपोजिट साइड पे ले जाएं। इससे भी आपको टांग के बाहर वाले हिस्से में एक बहुत अच्छा स्ट्रेच फील होगा। इस पोजीशन को भी 30 सेकंड्स के लिए होल्ड करें और 3 मरतबा रिपीट करें। एक्सरसाइज नंबर 3 है साइड लाइन आईटी बैंड स्ट्रेच। आपकी जिस टांग में दर्द है उसको ऊपर रखते हुए करवट के बाद लेट जाएं। नेक्स्ट अपनी ऊपर वाली टांग को थोड़ा ऊपर उठाएं और फिर पीछे की तरफ ले जाएं और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी टांग को पीछे की तरफ नीचे की तरफ ले जाएं। बॉडी को बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दें और ये स्ट्रेच भी 30 सेकंड्स के लिए होल्ड करें। तो ये आसान स्ट्रेचेस आईटी बैंड की स्टिफनेस को कम करने, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने और हिप और नी जॉइंट के बाहर वाले हिस्से में दर्द को आराम देने में आपके लिए मददगार साबित होंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मज़ीद ऐसी मालूमाती वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।